क्या आप रोजाना लाइट क्लोथ्स धोने की झंझट से परेशान हैं? ये 9 लीटर्स कैपेसिटी वाली मिनी वॉशिंग मशीन आपकी इस प्रॉब्लम का परफेक्ट सोल्यूशन है। इसका डिजाइन बहुत ही कॉम्पैक्ट है और ये आपके टाइम और एफर्ट दोनों को बचाता है। आइए इसके फीचर्स को डिटेल में जानते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड स्टेबल ऑपरेशन। इस मशीन का स्पेस सेविंग डिजाइन इसे घर या डॉर्मेट्री में इस्तेमाल के लिए परफेक्ट बनाता है। 24.5 cm, 25.5 cm और 30.5 cm के कॉम्पैक्ट डायमेंशंस के साथ इसे कहीं भी आसानी से रखा जा सकता है। इसके बेस में स्ट्रॉन्ग सक्शन कप्स दिए गए हैं जो वॉशिंग के दौरान बेहतरीन स्टेबिलिटी देते हैं। साथ ही इसका वाटर आउटलेट डिजाइन काफी प्रैक्टिकल है जिससे डर्टी वाटर को ड्रेन करना बहुत ही ईजी हो जाता है और क्लोथ्स बाहर नहीं गिरते। ये कॉम्बिनेशन आपके वॉशिंग एक्सपीरियंस को हैसल फ्री बनाता है। स्मार्ट टच स्क्रीन इंटरफेस। इस मिनी वॉशर में एक मॉडर्न टच स्क्रीन कंट्रोल पैनल दिया गया है जो इसके फ्रंट डिजाइन को काफी प्रीमियम लुक देता है। इस पैनल के जरिए आप वॉशिंग टाइम को आसानी से सेट कर सकते हैं। आप अपने क्लोथ्स की रिक्वायरमेंट के हिसाब से 10 मिनट्स या 15 मिनट्स के क्विक वॉशिंग साइकिल्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये यूजर फ्रेंडली इंटरफेस मशीन को ऑपरेट करना बहुत सिंपल बनाता है। इसकी मदद से आप रोजाना के लाइट क्लोथ्स जैसे सॉक्स और अंडरवियर को बड़ी ही आसानी से वॉश कर सकते हैं। डीप क्लीनिंग एंड ड्यूरेबल बिल्ड। इस वॉशिंग मशीन का पावरफुल मैकेनिज्म एक स्ट्रॉन्ग वाटर फ्लो क्रिएट करता है जो कपड़ों की डीप क्लीनिंग सुनिश्चित करता है। ये फास्ट रोटेशन जिद्दी दागों को हटाकर लाइट क्लोथ्स को पूरी तरह से फ्रेश कर देता है। इसके साथ ही इस मशीन को हाई क्वालिटी पीपी मटेरियल से बनाया गया है जो इसकी लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी को गारंटी करता है। इसका सिक्योर टॉप लिड वॉशिंग के दौरान पानी को बाहर छलकने से रोकता है। ये सेफ्टी और हाई एफिशिएंसी का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है जो बेहतरीन वॉश क्वालिटी देता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।